हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सुनीता's किचन। आज मैं सूजी के दानेदार हलवा बनाना आपको बता रही हूँ। तो आइए देख लेते हैं रवा के दानेदार हलवा बनाने के लिए हमें किन किन सामग्री की आवश्यकता है। रवा यानी कि सूजी लिया है 100 ग्राम, घी है 3 स्पून, चीनी है 100 ग्राम, 7-8 बादाम, 7 से 8 काजू। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। अब सबसे पहले गैस पे एक पैन या कढ़ाई चढ़ाएं, उसमें घी डालें। घी गर्म हो जाने पे रवा डालें। सूजी को घी के साथ मिक्स करते हुए भूनना है। गैस का फ्लेम मीडियम रखें। सूजी को हम हल्का पिंक होने तक भूनेंगे। ये देखिए, यहाँ पे सूजी भून चुका है, इसका कलर हल्का रेड आ गया है। अब यहाँ पे जितना सूजी है उससे 3 गुना पानी लेना है। तो मैंने यहाँ पे 1.5 गिलास पानी यूज़ किया है और उस पानी को गर्म करके तब सूजी में डालें। पानी डालते समय गैस का फ्लेम लो रखें, मिक्स कर दें। इसमें शक्कर ऐड करें। चीनी को सूजी के साथ मिक्स करें। लगातार चलाते रहेंगे, गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इस कंसिस्टेंसी में आ जाए। जब रवा सूख जाए एकदम हलवा, यहाँ पे देखिए इस कंसिस्टेंसी में आ जाए तो यहाँ पे काटा हुआ ड्राई फ्रूट्स डालें। ड्राई फ्रूट्स आप अपने मनपसंद डाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए सूजी का हलवा बनकर तैयार है। एक एक दाना अलग अलग दिखाई दे रहा है। तो देखिए सूजी का दानेदार हलवा बनकर तैयार है। आपका जब मन करे तब आप रवा का दानेदार हलवा बनाकर खा सकते हैं, या फिर नवरात्रि या फिर प्रसाद के लिए आप इस हलवे को बना सकते हैं। आप इस रेसिपी को बनाइए, खाइए। आपकी रेसिपी कैसी बनी है ये मुझे कमेंट में ज़रूर से ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो या फिर इसी तरह की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।